दोस्तों इस गांव में एक बहुत बड़ा अमीर आदमी आता है और सभी महिला को एक गेम खेलने के लिए बोलता है और जो भी महिला इस गेम को जीत लेगा उसको बहुत सारा इनाम मिलने वाला है। सिंपली दोस्तों इस गेम में कुछ भी नहीं करना है, 4 फुटबॉल को दूर से घूमती हुई बाल्टी के अंदर घुसाना है। अगर जो भी महिला इसके अंदर घुसा देगा उसको बहुत सारा इनाम मिलने वाला है। अगर दोस्तों आपके गाँव में भी इस तरह से खेल आए तो आप लोग खेलोगे मुझे जरूर से कॉमेंट सेक्शन में बताना और वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फाइनली दोस्तों ये महिला 4 फुटबॉल को बाल्टी के अंदर घुसा दिया है और इसको बहुत सारा इनाम मिल चुका है और ये महिला खुशी से अपना घर लेकर जा रहा है।